3 ऐसे पंछी जिनका घोंसला बनाने का तरीका देख के आपका भी होश उड़ जाएगा। नंबर 1, द मोलीफॉल। सर्दी के टाइम पे नर मोलीफॉल अपने टांगों से 1 मीटर गहरी गड्ढे का खुदाई करता है और उस गड्ढे में फीमेल पंछी 2 से लेकर 3 अंडे देती है और अंडों को फिर सूखे पत्तियों से ढक देती है। नंबर 2, बोअरबर्ड। बोअरबर्ड एक ऐसी पक्षी है जो झोपड़ी बना के रहती है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये अपने घोंसले को फूलों से सजाती है ताकि फीमेल बर्ड को अट्रैक्ट कर सके। नंबर 3, रूफर्स हॉर्निरो। ये पक्षी ज्यादातर साउथ अफ्रीका में पाई जाती है। ये अपने घोंसले को सूखे पत्ते और कीचड़ से बनाता है और ये अपने घोंसले के दरवाजे को काफी छोटा रखता है ताकि कोई शिकारी पंछी हमला ना कर सके।